आपने प्रिडिक्शन की बात की, मैं इसको बोल सकता हूँ कि ये एक ब्लेसिंग्स है कि आने वाली कुछ चीजों के बारे में मुझे आभास होता है। जब 2009 था तो मैंने पहले ही कहा था कि 2013 में शिव जी के एक स्थान पर महाप्रलय आएगी और वहां लाखों लोग मरेंगे। और उस टाइम में से जुड़े लोग थे, उन्होंने कहा कि बाबा जी कहाँ होगा, कैसे होगा। मैंने कहा होगा किसी हिमालय क्षेत्र पे। मैंने ऐसा नहीं कहा कि किस स्थान पर होगा, पर जो आभास था कि ऐसा होने वाला है। 2013 17 जून को केदारनाथ में फ्लड आया था। उस वक्त किसी ने माना नहीं। जब हुआ, जिन्होंने जाना था उनको कि अरे आपने कैसे बोल दिया। मैंने कहा मैंने महसूस किया, मैंने बोल दिया।